बस्मान रहीम दोस्तों अगर आप मर्द हैं औरत हैं बच्चे हैं बूढ़े हैं जवान हैं चाहे जो भी आपकी उम्र हो अगर आपके जिस्म में एनर्जी की कमी है कमजोरी है पूरे जिस्म में ताकत नहीं है काम करते वक्त सुस्ती होती है इसके अलावा अगर आपके जिस्म में कैल्शियम की कमी है किसी विटामिन की कमी है खून की कमी है आंखों की रोशनी कमजोर हो गई है उम्र से पहले चेहरे पर झरिया पड़ रही हैं या आपके बाल सफेद हो रहे हैं गंजेपन की प्रॉब्लम है बाल कमजोर हैं इसके अलावा कोई भी प्रॉब्लम हो तो ये वीडियो ध्यान से एंड तक जरूर देखें आज की इस वीडियो में हम आपको पांच ऐसी चीजों के बारे में बताएंगे जिनको अगर आप रोजाना खाना स्टार्ट कर देंगे तो आपको अपने जिसम में किसी भी तरह के न्यूट्रं की कमी महसूस नहीं होगी दोस्तों आज हम आपको पांच ऐसी चीजों के बारे में बताएंगे आपने हर रोज एक एक चीज खानी है यानी पांच चीजों को अलग अलग खाना है और पांचों चीजों को दोबारा रिपीट करना है जहाँ तक आपका दिल चाहे सबसे पहली चीज है किशमिश इसको आपने सबसे पहले दिन खाना है आपने आठ से दस किशमिश के दानों को रात के वक्त पानी में भगो रख देना है सुबह उठकर हल्के गर्म पानी के साथ आपने इसे खा लेना है दोस्तों किशमिश में बहुत ही वाफर मकदार में माइक्रोन्यूट्रंट मौजूद होते हैं जो बॉडी में खून की कमी को दूर करते हैं अगर जिसम में से खून की कमी दूर हो गई, तो आपके जिसम से कमजोरी भी खत्म होगी इसके अलावा रोजाना एक्सरसाइज जरूर करें बल्कि इसे आदत बना लें, ताकि पूरे जिसम में ब्लड सर्कुलेशन अच्छी तरह हो सके दूसरे नंबर पर यानी दूसरे दिन आपने लेने हैं काजू आपने रोजाना सुबह खाली पेट नीम गरम पानी का एक गिलास पीना है और फिर आठ से दस काजू अच्छी तरह चबाकर खाने हैं काजू में काफी मुखदार में प्रोटीन के साथ साथ माइक्रो न्यूट्रेंट मौजूद होते हैं अगर आप काम करते वक्त कमजोरी थकान या फिर सुस्ती महसूस करते हैं या काम करने को दिल ही नहीं करता तो ये सब खत्म करने के लिए आठ से दस काजू आपके लिए बहुत जरूरी हैं। तीसरे नंबर पर यानी तीसरे दिन आपने गुड़ इस्तेमाल करना है ये आपको सुनकर शायद अजीब लगे क्योंकि बहुत से लोग सिर्फ महंगी चीजों को ही फायदा समझते हैं इसलिए बादाम खाने के बारे में तो सभी बताते हैं मगर गुड़ के फायदे के बारे में कोई नहीं बताता सुबह के वक्त खाली पेट 40 से 50 ग्राम तक गुड़ खाने से एसिडिटी की प्रॉब्लम खत्म हो जाती है इससे आपकी बॉडी भी मेंटेन रहती है चौथे नंबर पर यानी चौथे दिन आपने इस्तेमाल करने हैं सौंफ दोस्तों ये एक नेचुरल मेडिसन है हमारे खाने में ऐसी बहुत सी चीजें होती हैं जो जिसम में अच्छी तरह से डाइजेस्ट नहीं होती अगर सुबह के वक्त खाली पेट आधा चम्मच सौंफ एक गिलास नीम गर्म पानी के साथ चबाकर या वैसे ही खा लेते हैं तो आपका डाइजेशन सिस्टम बहुत ही स्ट्रोंग हो जाएगा आप जो भी खाएंगे वो अच्छी तरह से डाइजेस्ट हो जाएगा पाँचवें नंबर पर यानी पाँचवें दिन आपने इस्तेमाल करना है कलौजी जी हाँ आपने सुना होगा कि मौत के अलावा हर मर्ज की दवा है कलोंजी इसको आपने सिर्फ सुबह खाली पेट चबा चुबा कर खाना है और साथ नीम गर्म पानी को पीना है दोस्तों हमारे जिसम को जिन जिन चीजों की जरूरत होती है इसमें तकरीबन वो तमाम न्यूट्रं मौजूद होते हैं दोस्तों ये थी वो पांच चीजें जिनका बच्चे बूढ़े मर्द औरत जवान हर उम्र के लोग इसे खा सकते हैं इनसे आपके जिसम में एनर्जी का लेवल बढ़ेगा कमजोरी खत्म होगी जिसम फुर्तीला होगा और सुबह इनको खाने से पूरे दिन को आप इंजॉय कर पाएंगे तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपको इस वीडियो से कोई फायदा पहुंचा हो तो प्लीज इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को लाजमी शेयर करें शेयर करने के लिए वीडियो के नीचे शेयर का लिंक मौजूद है इसके ऊपर क्लिक करें और इस वीडियो को व्हाट्सएप फेसबुक और इंस्टाग्राम पर जरूर शेयर करें और ऐसी ही दिलचस्प वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल केयर फैक्ट्रिक लाइफ को जरूर सब्सक्राइब कर लें। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए दीजिए इजाजत अपना बहुत बहुत ख्याल रखें अल्लाह हाफिज